हेलो गुड मॉर्निंग एवरीवन, आई होप यू ऑल आर गुड एंड वी एनर्जेटिक। सो टुडे वी स्टार्ट नेक्स्ट टॉपिक्स ऑफ चैप्टर 3, मोशन इन ए स्ट्रेट लाइन। डिस्टेंस ट्रेवल्ड इन एन सेकेंड ऑफ यूनिफॉर्मली एक्सीलरेटेड मोशन। सपोज कीजिए कोई ऑब्जेक्ट है, वो यूनिफॉर्मली एक्सीलरेटेड मोशन कर रहा है, तब हम किसी पर्टिकुलर टाइम एंथ सेकेंड में ट्रेवल्ड डिस्टेंस फाइंड आउट करनी है। सपोज यू इज इनिशियल वेलोसिटी ऑफ द ऑब्जेक्ट, ए यूनिफॉर्मली एक्सीलरेशन ऑफ द ऑब्जेक्ट एस एन एंड एस एन माइनस वन। डिस्टेंस ट्रेवल्ड बाई ऑब्जेक्ट इन एन सेकेंड एंड एन माइनस वन सेकेंड एंड डी एन इज इक्वल टू डिस्टेंस ट्रेवल्ड इन एंथ सेकेंड। सपोज कीजिए यू जो है वो इनिशियल वेलोसिटी है, ए अप्लाइड यूनिफॉर्मली एक्सीलरेशन एंड एस एन और एस एन माइनस वन डिस्टेंस ट्रेवल्ड वाई एन सेकेंड और एन माइनस वन सेकेंड डी एन डिस्टेंस ट्रेवल्ड इन एंथ सेकेंड। सपोज कीजिए कि कोई ऑब्जेक्ट है, वो एन सेकेंड में कोई डिस्टेंस एस एन कवर करता है और एक सेकेंड पहले एन माइनस वन सेकेंड में एस एन माइनस वन डिस्टेंस कवर करता है, तो कवर डिस्टेंस इन एंथ सेकेंड डी एन इज इक्वल टू एस एन माइनस एस एन माइनस वन। Then dn is equals to sn minus sn minus 1 equation 1. We know that distance traveled in t second s is equals to ut plus half at square. Similarly distance traveled in n second sn is equals to u, अब टाइम इज n second प्लस हाफ यूनिफॉर्मली एक्सीलरेशन a और टाइम t इज इक्वल टू n स्क्वायर एंड डिस्टेंस ट्रेवल्ड in n minus 1 second as n minus 1 is equals to u time n minus 1 plus 1 by 2 a n minus 1 ka whole square. Put the values of Sn and Sn minus 1 in equation first. So, Dn is equal to Sn un plus half an square minus Sn minus 1 u n minus 1 plus half a n minus 1 whole square. सबसे पहले we know that distance traveled in n t second s is equals to ut plus half a t square according to second equation of motion. Similarly distance traveled in n second and distance traveled in n minus 1 second sn and sn
n minus 1, put these value of Sn and Sn minus 1 in equation first. So dn is equals to un plus half an square minus u का हम product करेंगे un minus u plus half a whole square खोलेंगे तो n square plus 1 minus 2n. So dn is equals to un plus half an square minus un minus u plus half. Half a का मल्टीपल करेंगे half a n square plus half a और प्लस माइनस माइनस 2 से 2 कैंसिल a n. dn is equals to un plus half an square minus ब्रैकेट खोलेंगे साइन चेंज हो गए un plus u minus half an square minus half a plus an. half an square plus minus cancel, un plus minus cancel, so dn is equals to u minus half a plus an. So dn is equals to u plus half a हमने कॉमन लिया तो पहले यहां से a कॉमन n remaining half तो 2n minus 1. This is cover distance in particular nth time when body traveled uniformly accelerated motion. Examples: a body travels a distance of 20 meter in the 7th second and 24 meter in 9th second. How much distance shall it travel in the 15th second? कोई body है जो 7th second में 20 meter distance cover करती है, 9th second में 24 meter distance cover करती है, then find the cover distance in 15th second. Here D7 is equals to 20 meter, D9 is equals to 24 meter. Applied uniformly acceleration is small a. So we know that distance covered in nth second, yani dn is equals to u plus half a 2n minus 1. Then D7 second में cover distance u plus half a 2 into n is equals to 7 minus 1. अब D7 is equals to 20 meter is equals to u plus half a 14 minus 1. तो 20 is equals to u plus 13y2a, equation first. And D9 is equals to u plus half a 2, n is equals to 9th second minus 1. D9 is equals to 24 is equals to u plus half a 18 minus 1. So 24 is equals to u plus 17 upon 2 a, equation 2. Subtracting equation second y first, यानी second में से हमें first को subtract करना है, तो 24 minus 20 is equals to u plus
17 अपॉन 2 a माइनस u, फिर माइनस 13 अपॉन 2 a, या u से u कैंसिल होगा, तो 4 इज इक्वल टू 17 अपॉन 2 a माइनस 13 अपॉन 2 a इक्वल टू 4 बाई 2 a, तो 4 से 4 कैंसिल, 1 इज इक्वल टू a बाई 2, सो a इज इक्वल टू 2 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। तो जो यहां पर हमारी बॉडी ट्रेवल कर रही है यूनिफॉर्मली एक्सीलरेशन के थ्रू, वहां जो एक्सीलरेशन अप्लाई हो रहा है वो 2 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। पुट द वैल्यू ऑफ a इन इक्वेशन फर्स्ट, तो 20 इज इक्वल टू u प्लस 13 वाई a इंटू 13 वाई 2 इंटू a की वैल्यू 2, 2 से 2 कैंसिल, तो u इज इक्वल टू 20 माइनस 13, सो u इज इक्वल टू 7 मीटर पर सेकेंड। देन कवर डिस्टेंस इन 15th सेकेंड, d 15th इज इक्वल टू u प्लस हाफ a 2n, n इज इक्वल टू 15 माइनस 1, सो d 15 इज इक्वल टू u की वैल्यू 7 प्लस हाफ a की वैल्यू 2 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, 15 टू जा 30 माइनस 1, तो d 15 इज इक्वल टू 2 से 2 कैंसिल, 7 प्लस 29, तो d 15 इज इक्वल टू 36 मीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन, ए कार मूविंग अलोंग ए स्टेट हाईवे विद स्पीड ऑफ 126 किलोमीटर पर आवर इज ब्रॉट टू ए स्पीड विद इन ए डिस्टेंस ऑफ 200 मीटर। एक कार है जो स्टेट हाईवे पर 126 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से रनिंग कंडीशन में है। अब उसे रोकने की कोशिश करते हैं तो 200 मीटर डिस्टेंस कवर होते होते वो कार रुक जाती है। व्हाट इज द रिटार्डेशन, यानी नेगेटिव एक्सीलरेशन ऑफ द कार, एंड हाउ लॉन्ग डज इट टेक फॉर द कार टू स्टॉप। तो जब हम कार पर नेगेटिव एक्सीलरेशन अप्लाई करते हैं और 200 मीटर डिस्टेंस कवर करने के बाद कार रुक जाती है, यानी उसकी फाइनल वेलोसिटी जीरो हो जाती है, तो यहां पर कितना रिटार्डेशन यानी नेगेटिव एक्सीलरेशन वर्क करेगा और कितना टाइम लगेगा कार को स्टॉप होने में। तो हेयर सॉल्यूशन, हेयर इनिशियल वेलोसिटी u इज इक्वल टू 126 किलोमीटर पर आवर। सबसे पहले हम इसे SI सिस्टम में कन्वर्ट करेंगे, तो 126 इंटू किलोमीटर से मीटर 1000 इंटू 60 जीरो से दो जीरो कट। अब यहां पर 6 1 जा 6, 6 2 जा 12 और 6 1 जा 6, 3 7 जा 21 और 3 2 जा 6, 2 5 जा 5 7 जा 35 मीटर पर सेकेंड। यानी इनिशियल जो वेलोसिटी है वो 35 मीटर पर सेकेंड। अब फाइनल वेलोसिटी यानी कार रुक गई, यानी v इज इक्वल टू जीरो एंड कवर डिस्टेंस s इज इक्वल टू 200 मीटर। तो सबसे पहले हमें एक तो रिटार्डेशन यानी एक्सीलरेशन निकालना है नेगेटिव, और कितने टाइम के बाद वो कार रेस्ट की कंडीशन में आएगी यानी टाइम इंटरवल t फाइंड आउट करना है। तो वाई यूजिंग थर्ड इक्वेशन ऑफ मोशन, v स्क्वायर इज इक्वल टू u स्क्वायर प्लस 2 a s, v0 is equals to u
35 का स्क्वायर प्लस 2 ए इंटू एस यानी 200। जब ये वैल्यू हम इधर लाएंगे तो माइनस 400 ए इज इक्वल टू 35 इंटू 35। तो माइनस एक्सीलरेशन ए इज इक्वल टू 35 इंटू 35 डिवाइडेड बाई 400। 5 से हमने कैंसिल किया, 5 सेवन जा 35 और 5 8 जा 40 इंटू 0 यानी 80। अब 5 से अगेन 5 सेवन जा 35, 5 वन जा 5, 5 6 जा 30। सो एक्सीलरेशन ए इज इक्वल टू माइनस 49/16 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। ए इज इक्वल टू माइनस 3.06 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर यानी नेगेटिव एक्सीलरेशन और रिटार्डेशन फाइंड आउट हो गया। अब हमें यह भी पता लगाना है कि कार को रुकने में टाइम कितना यूज होगा। तो हम यहां पर यूज करते हैं फर्स्ट इक्वेशन ऑफ मोशन, v इज इक्वल टू u प्लस 80, v 0 u 35 प्लस a की वैल्यू माइनस 3.06 इंटू टाइम t। तो 0 इज इक्वल टू 35 और प्लस माइनस माइनस 3.06 t। इधर लाएंगे तो 3.06 t इज इक्वल टू 35, तो t इज इक्वल टू 35 डिवाइडेड बाई 3.06। तो t इज इक्वल टू, हम इसको कैलकुलेट करेंगे और जो भी हमारा आंसर आ जाए वो सेकेंड में आंसर होगा। अब जैसे यहां पर 3 से हमने कट किया तो 3 वन जा 3, 3 टू जा 6, अब 3 वन जा 3 और 3 वन जा 3, अब यहां पर 2 रिमेनिंग और 3 सेवन जा 21 यानी ये वैल्यू समथिंग 11.7 सेकेंड। नेक्स्ट क्वेश्चन, द वेलोसिटी ऑफ ए पार्टिकल इज गिवन बाय v इज इक्वल टू v नॉट प्लस gt प्लस ft स्क्वायर। इफ इट्स पोजीशन इज x इज इक्वल टू 0 at t इज इक्वल टू 0, देन व्हाट इज इट्स डिस्प्लेसमेंट ऑफ आफ्टर t इज इक्वल टू 1 सेकेंड। सॉल्यूशन, गिवन वेलोसिटी v इज इक्वल टू v नॉट प्लस gt प्लस ft स्क्वायर। अब वेलोसिटी इज इक्वल टू dx अपॉन dt, डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम। सो dx अपॉन dt इज इक्वल टू v नॉट प्लस gt प्लस ft स्क्वायर। क्रॉस मल्टीपल, सो dx इज इक्वल टू v नॉट प्लस gt प्लस ft स्क्वायर और इनटू dt। इंटीग्रेशन ऑन बोथ साइड, इंटीग्रेशन ऑन बोथ साइड, बोथ साइड। तो इंटीग्रेशन dx, लिमिट डिस्प्लेसमेंट 0 टू x इज इक्वल टू इंटीग्रेशन लिमिट 0 टू टाइम 1 सेकेंड b नॉट प्लस gt प्लस ft स्क्वायर इंटू dt। अब dx का डिस्प्लेसमेंट x, लिमिट 0 टू x इज इक्वल टू v नॉट इंटू dt। तो v नॉट कॉन्स्टेंट, इंटीग्रेशन dt लिमिट 0 टू 1 प्लस gt dt प्लस g कॉन्स्टेंट बाहर t की पावर 1 इंटू dt लिमिट 0 टू 1 प्लस ft स्क्वायर dt। तो f कॉन्स्टेंट बाहर t स्क्वायर dt लिमिट 0 टू 1। तो यहां पर लिमिट पुट करेंगे x माइनस 0 v नॉट dt का इंटीग्रेशन t
लिमिट 0 टू 1 प्लस जी t का इंटीग्रेशन t स्क्वायर अपॉन 2 लिमिट 0 टू 1 प्लस एफ t स्क्वायर का इंटीग्रेशन t की पावर 3 अपॉन t लिमिट 0 टू 1। तो x इज इक्वल टू v लिमिट पुट की 1 माइनस 0 प्लस 2 बाहर हाफ जी लिमिट पुट की 1 का स्क्वायर माइनस 0 प्लस 3 बाहर 1 बाई 3 एफ लिमिट पुट की 1 की पावर 3 माइनस 0। सो डिस्प्लेसमेंट x इज इक्वल टू v नॉट प्लस हाफ जी प्लस 1 बाई 3 इंटू एफ, ये हमारा डिस्प्लेसमेंट होगा।